हेलो साथियों, आज मैं फिर से आपको यूट्यूब चैनल पे एक टेबलेट बता रहा हूँ। तो साथियों, आज सर्दी खांसी के टेबलेट के बारे में बताऊँगा मैं। जो फील गुड लिखा हुआ है आपके सामने, ये फील गुड टोटल टेबलेट NF लिखा हुआ है। तो साथियों, ये इंडेक्स कुछ कंपनी का है और बहुत अच्छी है। अगर सर्दी खांसी है, एलर्जी है आपको, तो बहुत अच्छी लाभदायक है। गले में खराश और जो भी परेशानी है आपको, उसके लिए बहुत अच्छी है। तो साथियों, ले और तो साथियों, बहुत अच्छी है ये टेबलेट। उसमें आपको बता रहा हूँ मैं, फील गुड टोटल NF टेबलेट है ये, और इसका ड्रग्स और कंटेंट पूरा बताऊंगा मैं। अगर आपको गले में खराश है, अगर कफ अप है, तो उसके लिए भी बहुत अच्छी है। और खांसी और सर्दी जो ज़्यादा है, उसके लिए बहुत अच्छी है। इसमें पूरा कंटेंट और पूरा डिस्कशन में जाके बताऊंगा मैं, आप देख सकते हैं इसमें। और अगर आपको पूरी जानकारी प्राप्त करना है तो वीडियो पे बने रहे, और मैं अच्छे से अच्छे वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा और पूरा डिटेल में समझाऊँगा। तो साथियों, देखते रहें। और मैं अभी बताता हूँ, ये पूरे आपके सामने पूरा बॉक्स रखा हुआ है, टेबलेट कैसे आएगी और कितनी mg में कितना ड्रग्स मिला हुआ है, पूरा बताऊँगा मैं। तो इसमें पैरासीटामोल, फेनोफिलेफ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड, सिपेक्सिन एंड डेफ्रो हाइड्रोमीन और हाइड्रोक्लोराइड टेबलेट, ये मतलब हाइड्रोक्लोराइड 2 बार मिला हुआ है, 2 ड्रग्स हैं। तो पूरा ये पैरासीटामोल, फेनोरोलेफेरिन, हाइड्रोक्लोराइड, सिपेक्सिन एंड डेफ्रोड्राइमेइन हाइड्रोक्लोराइड टेबलेट है। और इसमें क्विक रिलीफ फ्रॉम चोकस, मतलब जो गले में वो है, कोल्ड मतलब छाती के लिए, फुल चेक्स कोल्ड, और फुल मतलब गले में शॉर्ट थ्रोट नेसल कॉन्ग्रेचुलेशन, ये पूरा मतलब उसके मतलब बहुत अच्छी है। आपको खराश के लिए, चेस्टन में जो मतलब छाती में जो खराश जैसा लगता है, उसके लिए भी बहुत अच्छी है। तो साथियों, और आगे ये इस पर हिंदी में भी लिखा हुआ है, फील गुड टोटल NF। और इसमें पैरासीटामोल 325 mg मिला हुआ है ड्रग्स, और फेनोरोफाइन 5 mg, और सिपेक्सिन 30 mg, और डेफ्रोमाइसिन 25 mg, और हाइड्रोक्लोराइड डबल ड्रग्स दे रखा है उसमें, मतलब वही कॉम्बिनेशन आएगा 5 mg। और इसमें टेबलेट भी बता देता हूँ मैं आपको, किस कलर की आएगी। ये इस पर फील गुड टोटल टेबलेट के ऊपर तो नहीं लिखा हुआ है, वो कंपनी का नाम लिखा हुआ है, इंडेक्स। और पीछे अगर आप देखते हैं तो उसके ऊपर लिखा हुआ रहेगा फील गुड टोटल, और ड्रग्स कंटेंट भी लिखा हुआ, पूरा बता दिया हूँ मैं आपको। उसके साथ अभी ये एक्सपायरी डेट, मैं हमेशा बोलता हूँ कि एक्सपायरी डेट का विशेष ध्यान रखें। तो एक्सपायरी डेट भी ये मैक्सिमम लिखा हुआ है, वो बनने की जिस दिन टेबलेट पैकिंग होती है उसी दिन का रहता है, 3/2022। और पर मतलब 10 टेबलेट है, एक्सपायरी डेट है 2/2024 ये। तो अगर आपको कफ अप और जो भी परेशानी है वो ले सकते हैं, और अच्छे से है, और सामने से भी ले सकते हैं, देख सकते हैं, बहुत अच्छी हैं। तो साथियों, ले और समझे। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अधिक से अधिक शेयर करें।